एक छोटे से गांव में एक नन्हा कुत्ता रोज खेतों में खेलता था। एक दिन अचानक तेज बारिश आई और नन्हा कुत्ता कीचड़ में फंस गया। वो जितना निकलने की कोशिश करता उतना और धंसता चला गया। तभी आसमान में एक बड़ा बाज आया। लोग सोचने लगे कि बाज उसे उठा कर ले जाएगा, लेकिन नहीं। बाज धीरे से नीचे उतरा, अपने पंजों से नन्हे कुत्ते को पकड़कर उसे सुरक्षित जमीन पर ले गया। गांव के सभी लोग हैरान